इस सीलिंग फैन में चलते चलते खट खट सी आवाज़ आ रहा था, तो ठीक है इसको रिपेयर करने वाले हैं। यहाँ पे इसके बैरिंग भी जाम है। पहले यहाँ पे कॉइल की कंडीशन एक बार जान लेते हैं। तो यहाँ पे चेक करने पे बिल्कुल है ओके है, तो ठीक है रिपेयर करना सिखाएंगे। तो सबसे पहले बॉडी को ओपन कर लेते हैं। जो लोग मुझे फॉलो नहीं किए हैं वो लोग मुझे फॉलो कर लें। यहाँ पे एक बैरिंग ऊपर का ख़राब था, इसको हम दूसरा बैरिंग यहाँ पे डाल लेते हैं और फिर से पंखे को फिट कर देते हैं। यहाँ पे शाफ्ट भी कटा था तो उस पर हल्का हल्का पिन मार लिए। देखेंगे अब इसको हम ऑन करेंगे, काफ़ी शानदार ये चल रहा है, तो मुझे फॉलो